नमस्ते फ्रेंड्स, आप सभी को फिर से मेरा चैनल में स्वागत है। स्वागत नहीं है, मेरा तबीयत ठीक नहीं है। मेरा गला देखिएगा, मेरा ये सब कुछ ब्लॉक हुआ है। मैं बहुत दिनों से दुर्गा पूजा ख़त्म होने के बाद मेरा तबीयत भी ख़राब हो गया और इसके वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ। आई एम सो सॉरी, इसके लिए आई एम सो सॉरी। मैं जल्दी जल्दी से मेरा वीडियो लेके आऊँगी ज़रूर। मेरा वीडियो को आप लोग सपोर्ट करते रहना। अभी भी मेरा तबीयत ठीक नहीं है। मेरा फीवर, खांसी और ये थ्रोट पेन सब कुछ नहीं जा रहा है। एंटीबायोटिक खा रहा हूँ मैं। अभी 2 बाकी है। 2 दिन देखा था कि ठीक हो जाएगा करके, ठीक नहीं हुआ, इसलिए एंटीबायोटिक खाना पड़ा मुझे। And my cough syrup. And yeah, ये सब की वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ। हाँ, ये बीमारी ने तो मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ दे दिया। But yeah, I hope I will be better. बहुत ज़्यादा खांसी, इतना हेडेक पैरासिटामोल खा रहा हूँ अभी भी। I will be overcome. Sorry guys. सॉरी गाइस, मैं बात नहीं कर पा रहा हूँ। फ़ोन अभी इधर रख देता हूँ, ठीक है। आप लोग को इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ क्यों मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा है आजकल।